हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल वlNew व्लॉग्स। तो आपण मान को सबको हैप्पी विश्वकर्मा पूजा। तो आज आम जो आमर गाड़ी धुई कहीं विश्वकर्मा पूजा है तो गाड़ी धुई कर पूजा करसन। और गाँव वालकर सबकर जेन इलेक्ट्रिक दुकान मैंने अच्छे सब न पूजा करुछन। 1 hour later चल पहुँच गल आम आमर नदी के देखी पारे आपण मैंने इटा एंता नहीं थे पूरा एटा सुखा भटा थिला एटा लटा बुटा पूरा धूम आकरी जाइए आ से आड़े अच्छे नदी पेन देखी पारे आपण मैंने आ से आड़े पहाड़ मैंने दिशुवा मस्त देखुचे। आज पाग बढ़िया कर बादल पाग टिके टिके कर तो यहाँ से आम गाड़ी के उतरे पकानी मुई आमे नहीं मुई उतरे पकानी। तो यहाँ से गाड़ी के पेलामु भीतर के पहन गया और देखा मु आपण मान के धोमु पहन हमर गाड़ी धोमु सीधा डोसे देंगे। तो केल पर दिन तक पूरा इन बहुत पेन जाऊला फिर ब्रिज तक पूरा जाऊला एज कमी जाइए। आम ब्लॉग नहीं बनाते कहीं घरे काम थिला हेते लगे नहीं बनो से ब्लॉग आना देखी पारे के मुँह गुड़ा मन अच्छे छत्ता देखी पारे के बढ़िया अच्छे नदी आमर आगु इटा पूरा बेल थिला इटा लटानी थी से जेना आम जाइथुनु आमर अंग नदी के सोनपुर डिस्ट्रिक्ट आड़े इनके जब जाइथुनु जनता पेन थिला हेंता इन भी थिला भाई क्या करवा लटा बुटा आकरी जाइए एथर। तो यहाँ से आम गाड़ी धुलुँ काका पेन मारुचन कैसे पेंट गला कुहला है जी गरम कर भाप आउथबा सरू छे देखो आथरे मूल तो रन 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 कर रोटी ना करी
आसी आम दुई दुआ सारी देनु गाड़ी के आ गाड़ी थी पेन समय जीतला कोहला मारला कादो हो गला जे रिम टी कादो हो गला घर के मार के हाँ घर के जी टी मारते तो देखी पार्थे कि बढ़िया दिशे आम गाड़ी के आम निजे दिशुन आम हाथे तो आसने आम गाधमु तो मिलवा टिके पर मिलवा गाड़ी दी आम जाऊँ ऊपर के देखु तो ब्लॉग टे घर के जी पूजा करमु आसने गाड़ी आज पहुँची जाऊला न मजा आती थकिला जैसी तू ऊपर भल लगे तो आज जो घर के फुलमाला आनी यही छुआ में हमार बाइक लगी A few moments later. मोर बेटा बोरिंग थी पेन मार छे हेलो कह दे हेलो कह न बापा ए बाबू ब्लॉग मन तो नहीं छोड़ा ब्लॉग मन कैसे हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल अनिश ब्लॉग्स तो आपण माने देखि पारथबे आमे आछन क्वार्टर भीतर गुटे अछु तो आछन हमर डेकोरेशन चालू छी काली पूजा रो सॉरी